हाय गाइस, बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम अभी जा रहा है फिशिंग करने के लिए। ये अभी बाइक से निकला है। ये हमारा बैग ले लिया है, ये रोड ले लिया है। रोड लेके अभी जाएगा फिशिंग पर बाइक से। घर से निकल के अभी ये स्पॉट पे दिखाएगा। नदी पे जा रहा है गाइस, मछली मिलेगा कि नहीं। अभी आ गया है फिशिंग की जगह पर। नाम रहा नीचे बाइक ऊपर में देखिए मछली मार रहा है। पता इतना मछली आज नहीं मिला, पानी बढ़ गया नदी का, इसलिए मछली नहीं मिल रहा। फिर भी मारा है। देखो जिंदा मछली ज़्यादा नहीं मारा है, हम भी मारा है 4-5 फुट। दिखाता है कि इधर रखा हुआ है। देखिए पानी में रखा हुआ है, जिंदा है मछली। तो पानी में कैसे सांस ले रहा है, जिंदा मछली है। लोगों से तो केचुआ लिया था, हमारा है मछली। इस मछली को मारने के लिए हुक सबसे होना चाहिए, छोटा हुक कार का बनाना चाहिए। इतना छोटा हुक से इसको मछली पकड़ सकता है। लाल केचुआ होना चाहिए, छोटा छोटा। मछली जिंदा है। ये दूसरा मछली है। मार रहा है। मार रहा है। बड़ा बड़ा मछली मारता है। कितना बढ़िया लग रहा है। 4 बजे का टाइम था। वीडियो में दिखाया गया है हम जो फिशिंग करेंगे।